हाँ, गैस की पूरी रात भर परेशान करते रहते हैं यार। इतना पाते हैं ना कि अच्छे अच्छे पदौड़े फेल हो जाए इनके सामने। अरे यार क्यों बुराई करी तूने? क्यों नहीं, बुराई करी? जुड़ा मत क्यों छोड़ो। बुराई करी? क्यों बुराई करी? नहीं कर रही थी बुराई, अब सुनो तो सही। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका फिर से रंजना का तहलका प्रैंक चैनल में। और आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए फिर से एक और नया धांसू वाला प्रैंक जो नवीन पर होने वाला है। वो है फार्टिंग प्रैंक। तो फार्टिंग का मतलब तो आप लोग जानते ही हो। और ये प्रैंक किस तरह से होगा उसको जानने के लिए आप लोगों को मेरी वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा फ्रेंड, है ना? तो दबा के लाइक करना, शेयर करना, अच्छे अच्छे कमेंट करना, और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेना। और मैं आपसे मिलूंगी वीडियो के एंड में, ठीक है फ्रेंड? नवीन शायद टॉयलेट में है या किचन में है, मैं अभी देखती हूँ कि वो कहाँ पे है। तो बस उनके आने की देर है, वो यहाँ पे बैठते ही है। प्रैंक स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड, ठीक है ना? मज़ा बहुत आएगा प्रैंक में, क्योंकि ये वाला जो प्रैंक है ना धांसू होने वाला है। तो फ्रेंड्स दबा के लाइक करना और कमेंट भी करना, और लाइक करने में प्लीज़ कंजूसी मत करना, ठीक है ना? मिलती हूँ वीडियो के एंड में। 5 minutes later. हेलो शीनू, हाँ यार क्या कर रही है? फ्री है? अरे यार तुझसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी थी यार। हाँ, मैं ये पूछ रही थी कि वो तू उस दिन बता रही थी ना मुझे कि वो तेरी दादी सास हैं, उनको थोड़ा पेट में प्रॉब्लम रहती है, गैस्ट्रिक वगैरह की प्रॉब्लम रहती है, तो उनके लिए तू कोई आयुर्वेदिक दवाई बता रही थी उनके लिए, है ना? हाँ, मैं नाम भूल गई यार, मुझे ध्यान नहीं है। तो बताना फिर से, या तो मुझे व्हाट्सअप कर दे उस दवाई का नाम। अरे यार मुझे नहीं प्रॉब्लम है, मेरे हस्बैंड को प्रॉब्लम है। हाँ, गैस की पूरी रात भर परेशान करते रहते हैं यार। इतना पाते हैं ना कि अच्छे अच्छे पदौड़े फेल हो जाए इनके सामने। क्या दिमाग खराब कर रही है? कुछ बातें करने की। दवा पूछ रही हूँ उनसे, जरूरी दवा है बता रही। प्लीज यार उसको मत बताओ कि मैं सामने हूं। हेलो, हाँ यार मुझे व्हाट्सएप कर दे यार उस दवा का नाम, या तो तेरे पास वो दवा हो तो उसका फोटो खींच के मुझे व्हाट्सएप कर दे। हाँ यार इतना पाते हैं ना, सही बता रही हूँ, मेरा दिमाग खराब हो जाता है रात में, मतलब सोना हराम हो जाता है। कम्बल में मतलब कि कम्बल खोल खोल के मतलब सो, मतलब मुंह निकाल के सो तो ठंड लगती है। मेरे को वैसे ही थोड़ा सा जुकाम की प्रॉब्लम हो रही है, और मुंह ढक के सो कम्बल से, तो इनके पादों की वजह से तो मुझे लगता है बस मैं गई, अब मुझे अपने घर जाना है। बेहोश हो जाऊंगी। इतना पाते हैं और इतने भयंकर भयंकर धमाके आते हैं ना, समझो रात में 10 बार तो मेरी आंख खुल जाती है इनके पास से। हाँ बहुत बड़े पदौड़े हैं। अरे यार वो ना कल राजमा वगैरह खाए थे ना, तो उससे ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है इनको। और आज मैं इसलिए स्पेशली फ़ोन कर रही हूँ कि आज ना हम अभी बाहर गए थे, तो वहाँ पे ना छोले कुलचे वाला था, वो बड़ा फेमस है, बड़ा टेस्टी बना था यार, गजब का मस्त मज़ा आ गया खा के। अरे तो बात ये थी कि उसके ना छोले कुलचे यार हमने खाए, तो मतलब अरे यार मैं भी क्या बोल रही हूँ, मतलब ये है कि उसके छोले कुलचे खा के आए हैं आज हम। तो तुझे पता है कि छोले कुलचे खाए हैं, तो आज होने क्या वाला है, रात भर पा देंगे ये छोले खा के, और रात भर पा देंगे और मेरा जीना हराम करेंगे। हाँ ये कर लो पहले। पता सुबह उठ करके मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे सांस नहीं आ रही है, मुझे सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी। मैं छत पे बैठ के मैं सुबह सुबह मैंने अनुलोम विलोम किया, तब जाकर मेरी थोड़ी सी सांस आई है और थोड़ा सा अच्छा फील हुआ है। और दवाई भेज देगी ना कि दुनिया भर की बुराई करवाऊं मैं? और लो पता है कल भी मुझे यही करना पड़ेगा। फोन काटो। अगर तूने दवाई नहीं भेजी ना तो बता रही, कल सुबह भी मुझे ये अनुलोम विलोम करना पड़ेगा। मेरी नींद खराब हो रही है 2 दिन से, सही बता रही हूँ। फोटो भेज दियो ध्यान से, और नहीं भेजी ना तो देख लियो, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। फिर मैं तुझसे बात नहीं करूँगी मैं, ठीक है? गुस्सा हो रहा है, मैं बाद में बात करती हूँ तुझसे। हाँ, और फोटो भेज दियो ध्यान से खींच के, नहीं तो नाम भेज दियो, ठीक है? ओके बाय। क्या हो गया, क्यों इतना गुस्सा कर रहे हो? इतना बात में आता हूं मैं। अरे यार तुम्हें पता नहीं है कल रात में यार तुम कितना पाद रहे थे, पाद पाद के दिमाग खराब कर दिए तुमने। सो नहीं पाई थी मैं रात भर, पता है इतनी सांस लेने में मुझे परेशानी हो रही थी। पता है रात में 3-4 बार मैं छत पे गई थी चक्कर लगाने के लिए। नहीं तू एक चीज बता, तो ये दवाई मंगानी, दवाई मंगानी सिंपल तरीके से आदमी को ये बोली जाती है कि
गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम है तो इस वजह से दवाई बता दे। मतलब तू किताब लिख दे मेरे पादों पर। एक बात, जिस तरीके से तू अपनी सहेली से बुराई कर रही थी, तू किताब नहीं लिख दे, किताब लिख दे ना। देखो किताब लिखने की बात तुम सही कह रहे हो रंजना, इतना तो मैं पाद मारता भी नहीं हूँ कि कभी कभार कोई प्रॉब्लम हो गई। अब कल राजमा खाए थे, ठीक है, राजमा खाए तो राजमा खाने की वजह से प्रॉब्लम भी हो गई। वो भी क्यों हो गई? खाना खाने के बाद मैं टहल नहीं पाया। तो किसकी गलती है? वो तो कल ही तो हुई ना। वो तुम्हारी गलती है ना। अरे तो बुराई तू ऐसे कर रही है। गलती तुम्हारी, भुगतना किसे पड़ा? मुझे। रात भर किससे चैन की नींद नहीं ली? मैंने नहीं ली चैन की नींद। एक काम करना, मुंह में ही मार दे मेरे बेशरम आदमी। जब देखो जहां देखो पाद मार देगा मुंह उठा के। मुंह उठा के नहीं। सुबह उठ के अनुलोम विलोम किसने किया? मैंने किया। एक चीज बताऊं, अब एक बात बता, तुम्हें मेरी प्रॉब्लम तो कल की है, ठीक है। मेरी तो कभी का प्रॉब्लम होती है और नेचुरल चीजों से सही हो जाती है। सुन, मेरी एक बात सुनो। तुम्हें तेरे ये पेट में गड़बड़ होती है, तेरे को दवाई खानी पड़ जाती है। तुम्हें एक बात सुनो कि पागल, तू यही तो नहीं समझ रही कि जो पाद मानना होती है वो नेचुरल चीज होती है और सही चीज होती है। देखो, नेचुरल चीज एक लिमिट में होती है ना, तब तो सही रहती है। जब लिमिट से ज्यादा हो जाए तो वो नेचुरल नहीं रहती है, ठीक है ना। और मैं एक बात इतना नहीं पाता हूँ, मुझे मालूम है। तू जानबूझ के जो तूने अपनी सहेली से बुराई करी है ना, मुझे मालूम है। अरे यार, तुम्हें ये तेरी वही सहेली है ना जो उस दिन पार्टी में मिली थी, मेरा डांस देख के खुश हो रही थी। अरे यार तुम सुनो, तू जानबूझ के ना उसके सामने मेरी बेइज्जती कर रही है कि वो फिर से मेरे सामने आए। वो मुझे देख के बड़ी खुश हो जाती है ना, मेरा डांस देख के। तूने इसीलिए किया। सही पकड़े हैं। ये मुझे मैंने सच में ना बता। अभी तुमने शादी में वो डांस किया था ना, मैंने उसकी वीडियो व्हाट्सएप करी है उसको, ठीक है ना। ऐसी कोई बात नहीं है चिढ़ने वाली। तुम्हें चिढ़ लग रही है, तुम गुस्सा हो रहे हो कि मेरे पादने की बात क्यों बता दी उसको, मेरी इंसल्ट हो गई, ठीक है ना। एक बात बता, हम वो कोई डॉक्टर हो रही है? अरे मेरी बात सुनो, हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमको बताते नहीं है कि हमको ये परेशानी इतनी है कि इतनी है कि इतनी है। हम उसको बताते हैं डॉक्टर को कि डॉक्टर साहब हमको ये परेशानी ज्यादा हो रही है, तो फिर डॉक्टर उस हिसाब से दवाई देते हैं, है कि नहीं। तो कोई परेशानी है तो उसको बतानी पड़ेगी ना कि हाँ कितनी हद तक बढ़ चुकी है वो, तभी तो उसकी दवा होती है। तेरे को अगर मेरे पादों से प्रॉब्लम थी तो बोल देती, मैं खुद डॉक्टर के पास चला जाता और होता। तूने अपनी फ्रेंड को क्यों फोन करके इतनी बुराई कर दी? तू ऐसे करी जैसे कि पाद सूंघ लेती है तो तेरे को अनुलोम विलोम करना पड़ता है, योगा करना पड़ता है, और मतलब सर्दी तू कंबल हटाती है तो तेरे को ठंड लगती है, हैं? और कंबल ओढ़े रहे तो तेरे को बदबू आती है। सुबह मैंने दोनों कंबल धूप में सुखाए हैं। क्या रंजना, इतनी ज्यादा फेंकू मत बन। तो ये मेरे पादों से इतनी प्रॉब्लम है, मैं सही बता रहा हूँ, मैं बहुत गुस्सा आ रही है। खुद के पाद किसी को बुरे नहीं लगते, ठीक है ना। वाह रे वाह बेशरम। अब देख लो, जीते जी मतलब अब देख लो, सच्चाई सामने आ रही है ना, कितने बड़े तुम पदौड़े हो। अब पता चल रहा है कितने बड़े तुम पदौड़े हो। अरे वो अभी छोले खा के आया, छोले कुलचे। तूने मना करी थी ना, तो इसीलिए तो मैंने मना करी थी ना, मैंने मना करी थी, मुझे नहीं खाने हैं। जिद किसने कही, अरे नवीन कभी कभी तो खाते हैं, कभी कभी तो खाते हैं, कभी कभी तो खाते हैं। तूने कही ना खाने की। अब तुम्हारे इन साइलेंसरों की वजह से क्या मैं छोले कुलचे खाना बंद कर दूंगी? मैंने ये कह रहा हूँ, मैंने अपने लिए खाने की मना की थी, अपने। मैं नहीं खाना चाहता। तो तूने तुमने कही क्यों खा खाया? लो खा लो। तुमने क्यों खाया? तुमने कही थी। मैंने तुम्हें सिर्फ चखाए थे कि नवीन लो थोड़े से टेस्ट करके देख लो। तुमने कहा हाँ यार अच्छे लग रहे हैं, लाओ मैं भी खा लेता हूँ, तो खा लो। मानते हो नहीं कोई। और इसीलिए मैंने अपनी फ्रेंड से दवा पूछी है, क्योंकि मुझे पता है कि तुम आज छोले कुलचे खा के आए और आज फिर मेरा जीना हराम करोगे। बोलो, सही बोल रही हो नहीं बोल रही? सही बोल रही हो कि नहीं बोल रही, बताओ। तुझे जरा भी शर्म नहीं आई कि तू अपने खुद इकलौते पति की बुराई तू जमाने में कर रही है? शर्म लगी या नहीं लगी? वो भी एक पर्सनल चीज की। जैसे हमारे कुछ पर्सनल चीजें होती हैं, पता है मुझे ऐसा लगा जैसे तू मेरे पादों के बारे में बात कर रही है ना, ऐसा लग रहा है जैसे मैं नंगा हो गया। हाय भगवान, तो पता नहीं क्या करते मेरी तू फ्रेंड। इतनी जाहिल पता नहीं गवार कब से हो गई। तू अपने पति के पादों के बारे में तू एक फोन पे बात कर रही है। तुझे मैं बताऊं, मेरी फ्रेंड ऐसा कुछ नहीं कहती। मेरी फ्रेंड तो बस ये कह रही थी कि
मेरी फ्रेंड तो ये कही थी यार कोई प्रॉब्लम नहीं है, सही हो जाएंगे भाई साहब, ठीक हो जाएंगे ना। भाई साहब कब से कहने लगी वो मुझे? वो मेरे नाम से बुलाती है। ऐसा है ना, वो भाई साहब ही कह रही थी तुमको, ठीक है? हाँ। अरे यार क्यों बुराई करी तूने? क्यों नहीं, बुराई जुड़ा मत क्यों छोड़ो। बुराई करी? क्यों बुराई करी? नहीं कर रही थी बुराई। अब सुनो तो सही, सुनो मैं प्रैंक कर रही हूँ, ठीक है? इतना सीरियस मत हो, इतना चिढ़ो मत, इतना जलो भूनो मत। तुम्हारे पादों की मैंने बुराई किसी से नहीं करी। तू झूठ बोल रही है। सच में नहीं करी भाई। कैमरा लग रहा है उधर, देख लो जरा, पर्दे के पर्दा लगा वहां पे, दिख गया? हाय हाय देखो कैसे आप दिखा रहे हैं अपने स्टाइल मार के। पेट अंदर करो। तुम्हारे पादों का तो हो गया। इस बात नहीं कर रही थी, ठीक है? मैं अपने पति की मैं बात दुनिया में बताऊंगी कि मेरे पति इतने बड़े पदौड़े हैं। मैं नहीं पादता हूँ इतना जितना ये बढ़ा चढ़ा के बोली थी। हाँ आते हैं वो इसीलिए आ जाते हैं क्योंकि मैं खुद जैसे बाहर का भी खा लिया और फिर घर में भी कुछ ऐसे ही नेचुरल सी चीज है फ्रेंड, खाओ और खुल के पा दो, कोई टैक्स नहीं लग रहा, कोई नहीं रोक रहा आके, ठीक है? पदोड़ा सॉरी, खुद खाओ। खाओगे तो कहीं से कहीं नहीं तो निकलेगा ही। दबा के पा दो, कुछ नहीं हो रहा, ठीक है? नहीं तो पादरी में भी कोई शर्म है? मैं नहीं पाता है। हाँ ये बात सच है कि नवीन इतना नहीं पाते। बस ये है कि कभी कभार उन्होंने ज़्यादा खा लिया, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो गई, तो कभी कभार रात में हमारा जीना आराम कर देते हैं, नहीं तो ज़्यादा नहीं पाते। हाँ ये बात तो है, जब पादता हूँ ना तो डुग्गू की भी नींद खुल जाती है और इसकी भी नींद खुल जाती है। अब तुमने अपने मुंह से खुद तारीफ कर दी, अब मैं कुछ नहीं कहूंगी फ्रेंड्स। अब जोर का पादता हूँ। तुम्हारे पादों पे जो भी अब मैसेज आएंगे, मतलब तुम्हारे पादों पे जो भी कमेंट करेंगे वो फ्रेंड्स करेंगे। अब मैं कुछ नहीं कहूंगी, ठीक है फ्रेंड? अब मैं बंद, बिल्कुल चुप। अगर मैं कुछ बोलूंगी तो अब फिर से मेरी डांट लग जाएगी, ठीक है फ्रेंड? तो अगर वीडियो पसंद आई तो बाकी लाइक करना, अच्छे अच्छे कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड, ठीक है ना? बाय।